ناظرین، آج کے ڈاکٹر کے ساتھ آپ کا میزبان ڈاکٹر عاصم شاہ حاضر ہے۔ اس سلسلے کا یہ میرا دوسرا پروگرام ہے۔ اس سے پہلے کا پروگرام جو تھا وہ ADHD کے بارے میں تھا، اٹینشن ڈیفیسٹ ہائپر ایکٹیویٹی ڈس آرڈر کے بارے میں، جس میں ہم نے کافی دلچسپ گفتگو کی۔ کچھ آپ نے آخر میں گانے بھی ملاحظہ فرمائے تھے ہمارے مہمانوں کے ساتھ۔ آج کا پروگرام جو ہے وہ دل کے امراض کے بارے میں ہے۔ آج کے پروگرام میں ہمارے ساتھ دو مہمان موجود ہیں، پہلے ان کا تعارف کراتے چلیں، پھر ان سے گفت و شنید ہوگی۔ آج کے پہلے مہمان ہیں ڈاکٹر ریاض خان۔ السلام علیکم۔ دوسرے مہمان ہیں ڈاکٹر محبوب عالم۔ السلام علیکم۔ پہلے ان کا تعارف کرتے چلیں، ڈاکٹر ریاض جو ہے وہ خیبر میڈیکل کالج 1991 کے گریجویٹ ہیں، اور انہوں نے ریزیڈنسی کی تھی UTMB گیلویسٹن میں، تو کافی عرصے سے ٹیکسس میں ہیں۔ اس کے بعد پھر انہوں نے میڈ پیڈس میں ریزیڈنسی کی، بورڈ سرٹیفائیڈ ہے انٹرنل میڈیسن میں، اور پریکٹس کر رہے ہیں اس وقت بینٹاپ میں 2011 سے۔ بیلر میں اسسٹنٹ پروفیسر ہیں، اور ان کے کافی شوق ہیں جس میں فوٹوگرافی۔ اس وقت میرا خیال ہے پورے ہیوسٹن میں اور شوگر لینڈ میں اگر کوئی بیسٹ فوٹوگرافر ہے فزیشین کمیونٹی میں، وہ ڈاکٹر ریاض خان ہے۔ آئی تھنک ایوری بڈی نوز دیٹ۔ ان کو کرکٹ کا بھی بہت شوق ہے، اور ان کو آپ کئی دفعہ ٹی وی میں بھی دیکھتے ہیں، کرکٹ ورلڈ کے حوالے سے یا مختلف کرکٹ پروگرامس کے حوالے سے بھی، اور اسپورٹس اور آرٹس کا بھی ان کو بہت شوق ہے۔ تو ویلکم ٹو دا شو۔ تھینک یو سو مچ، تھینک یو فار انوائٹنگ اور ٹاکنگ اباؤٹ اے ویری امپورٹنٹ ٹاپک، سو تھینک یو فار انوائٹنگ اس۔ تھینک یو ویری مچ۔ دوسرے مہمان ہیں ڈاکٹر محبوب عالم۔ محبوب عالم جو ہیں، ڈاکٹر محبوب عالم، وہ بھی بیلر میں کام کرتے ہیں، بیلر کے اسسٹنٹ پروفیسر ہیں۔ انہوں نے آغا خان میڈیکل کالج سے 2002 میں گریجویشن کی تھی، پھر انہوں نے ریزیڈنسی کی 2007 میں بیلر سے، پھر بیلر سے ہی انہوں نے فیلوشپ کی 2010 میں، پھر انٹرونشنل کارڈیالوجی میں انہوں نے دوسری فیلوشپ کی، اور ان کو ہیوسٹن کے بیسٹ ڈاکٹر کا ایوارڈ ملا تھا 2014 میں ہیوسٹونیو کا، اور 2015 میں بھی میرے خیال آپ کو ملا تھا، 15 اور 16 میں بھی ماشاء اللہ۔ اور اگر کچھ لوگوں کا اندازہ نہیں ہے تو انہوں نے کئی گولڈ میڈل بھی ملے تھے۔ ایک ان کو ملا تھا پری میڈیکل گولڈ میڈل ملا تھا، اور اسکالرشپ ملی تھی بیگم شفیقہ ضیاء کی اسکالرشپ ملی تھی، یہ میرا خیال ہے خان میڈیکل کے لیے۔ اور اس کے علاوہ نیشنل ٹیلنٹ اسکالرشپ بھی ملی تھی، اور اس وقت یہ سینٹ لوکس اور بیلر دونوں میں پریکٹس کرتے ہیں۔ تھینک یو فار انوائٹنگ، اٹس ا گریٹ پلیجر ٹو بی ہیئر۔ بہت شکریہ دونوں کے آنے کا، تھینک یو ویری مچ۔ تو پہلے دل کے امراض پہ جانے سے پہلے ہم شروع کرتے ہیں، کیونکہ ہم دیکھتے ہیں کہ دل کے امراض تو کافی کامن ہے، ہم اس کے بارے میں بات شروع کریں گے، لیکن اس سے پہلے یہ بھی بہت دیکھنے میں آیا ہے کہ پاکستانی کمیونٹی کے حوالے سے بھی دیکھیں، اور ویسے اگر یہاں کے لوگوں کے حوالے سے بھی دیکھیں، تو ڈاکٹر ریاض، کیونکہ آپ بینٹاپ میں کام کرتے ہیں اور ہاسپٹلسٹ ہیں اور بہت بزی رہتے ہیں اور مختلف الگ ہاسپٹل میں بھی کام کرتے ہیں، تو ڈائبٹیز، جس کو ہم اردو میں ذیابیطس کہتے ہیں، وہ بھی بہت کامن ہے اور بڑی ساتھ ساتھ چلتی ہے دل کے امراض کے ساتھ، جس کو کہتے ہیں چولی دامن کا ساتھ ہے اس کا۔ تو ذرا اس کے بارے میں بتائیں کہ ایک تو یہ کہ ڈائبٹیز کیا ہے، اور کیا واقعی یہ دل کے امراض کے ساتھ اتنی کامن ہے؟ تھوڑا اس کے بارے میں۔ یہ کافی انٹرسٹنگ اور امپورٹنٹ کوشچن ہے، پرٹیکولرلی ان ریلیشن شپ ٹو کارڈیو ویسکولر ڈیزیز۔ سو ویورس کے لیے سب سے پہلے اگر ڈائبٹیز کو ذرا ڈیفائن کر لیتے ہیں۔ ڈائبٹیز جو ہے بیسیکلی پرابلم ود دا ریگولیشن آف بلڈ شوگر ہے۔ اب اس کی دو وجہیں یوزولی ہوتی ہیں، جو شوگرس کو کنٹرول کرتی ہے وہ انسولین کرتی ہے۔ تو دو ٹائپ آف ڈائبٹیز ہوتی ہیں، ٹائپ 1 ڈائبٹیز، اس میں یوزولی انسولین کی جو ہے وہ پروڈکشن نہیں ہوتی، اس کی وجہ سے بلڈ شوگر لیول ہائی ہوتا ہے۔ اور دوسری جو ہے وہ ٹائپ 2 ڈائبٹیز ہے، اس میں انسولین کی پروڈکشن تو ہوتی ہے، مگر اس کا ٹارگیٹ یا اینڈ آرگن پہ جا کے اس کا افیکٹونیس اتنی نہیں ہوتی، تو انسولین ریزسٹنس اس کو کہتے ہیں۔ اور اس میں بہت کمبینیشن ہو جاتا ہے، انسولین کی پروڈکشن بھی کبھی کبھار کم ہوتی ہے، تو اٹس یوزولی اے کمبینیشن آف بوتھ۔ ٹائپ 1 یوزولی جو ہے وہ ینگ میں ہوگی، اور ٹائپ 2 یوزولی ایڈلٹس میں ہوتی ہے۔ تو اس کے علاوہ کچھ نمبرز ویورز کو ہم بتاتے چلیں کہ جس کی وجہ سے جو ڈائگنوسس جو ہے وہ اسٹیبلش کرنا بہت امپورٹنٹ ہے۔ تو اس میں جو نارمل بلڈ شوگر جو یوزولی آپ اگر فاسٹنگ کریں تو کسی کی بھی، وہ یوزولی آئیڈیلی 100 سے کم ہونی چاہیے۔ تو جو ڈائبٹیز اسٹیبلش کرنے کے لیے آپ کے کچھ کرائیٹیریاز ہوتے ہیں، ان میں سے ایک یہ کہ اگر آپ کی فاسٹنگ بلڈ شوگر 126 اور ہائر ہے، تو وہ آپ کو ایک چیک باکس مل جائے گا ڈائگنوسس کے لیے۔ اور اس کے علاوہ اس کو آپ کمبائن کریں کچھ چیزوں سے، ایک ہیموگلوبن A1C جو آپ کی ایوریج شوگر اوور لاسٹ 6 منتھس کو کرتا ہے، تو وہ 6.5 سے ابو ہو، تو اس کو اگر آپ کمبائن فاسٹنگ بلڈ شوگر کے 126 سے کر لیں تو یوزولی اسٹیبلش ہو جاتا ہے۔ چیز میں اور ایڈ کرنا چاہوں کہ پہلے لوگ ہیموگلوبن A1C جس کی بات کر رہے تھے، تو پہلے لوگ 6 سے کم ایوریج چاہتے تھے، اور کچھ دن پہلے میں نے دیکھا تھا آپ نے پوسٹ بھی لگائی تھی جس پہ بڑے لوگوں نے کمنٹس بھی کیے تھے، کہ اب اس کا اسٹینڈرڈ شاید کچھ چینج
हो गया है, उसके बारे में भी आप थोड़ा सा बताएं। ये सारी जो है ये स्टडीज यूजुअली मेडिसिन एक इवॉल्विंग चीज़ है, तो यूजुअली मल्टी सेंटर ट्रायल्स होते हैं, तो उसकी वजह से गाइडलाइंस भी चेंज होती रहती हैं। तो आप सही कह रहे हैं कि पहले जो था वो बड़ा स्ट्रिक्ट क्राइटेरिया था कि 7 से कम और आइडियली 6.5 से कम होनी चाहिए। तो अब जो न्यू स्टडीज आई हैं मल्टी नेशनल ट्रायल्स में, उनके बाद ये हुआ है कि कुछ और ज़्यादातर लोग जो डायबिटीज़ के हैं ना, उनमें एक्सेप्टेबल क्राइटेरिया 7-8 हीमोग्लोबिन A1C भी है। स्पेशली इसमें क्राइटेरिया ये है कि जो एल्डरली पेशेंट्स हैं इनका, क्योंकि अगर आप बहुत स्ट्रिक्ट कंट्रोल रखते हैं ना तो इनका हाइपोग्लाइसीमिया के इंसिडेंस का चांस ज़्यादा होता है, और हाइपोग्लाइसीमिया या लो ब्लड शुगर काफ़ी डेंजरस हो सकती है। इसके अलावा इन लोगों में ये कि मल्टी ऑर्गन इन्वॉल्वमेंट डिजीज़ की ऑलरेडी हो जाती है डायबिटीज़ की वजह से, कार्डियोवैस्कुलर, रीनल, तो ऑलरेडी अगर आपका एक डैमेज स्टेब्लिश हो गया है तो उस स्टेज पे ना इसको हीमोग्लोबिन A1C को बहुत ज़्यादा लोअर करना जो है वो इतना इफेक्टिव नहीं होता। अब इस हीमोग्लोबिन A1C नंबर में ये कि अगर आपका बहुत हाई है, जैसे 12-11 इस रेंज में है, तो इससे 8 तक लाने के बाद आप एक इम्प्रूवमेंट देखेंगे कार्डियोवैस्कुलर डिजीज़ में और रीनल डिजीज़ में और अदर कॉम्प्लिकेशन में, मगर 8 के बाद जो है और टाइटर कंट्रोल से इतना ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता, तो इसलिए थोड़ा सा रिलैक्स हो गया कंट्रोल, और ये पेशेंट्स के लिए भी ज़रा इजी है। तो आपका कहने का मतलब ये कि जो पहले हम देखते थे कि हमें बहुत नीचे लानी है शुगर 120 से नीचे, 125 से नीचे, अब उतनी ज़रूरत नहीं है। अब अगर हमारा A1C जो एवरेज आपने बताया पिछले 6 महीने का, 4 महीने का, अगर हम उस पर हम 7 के करीब भी हैं, और अगर एल्डरली हैं, कोई बुज़ुर्ग हैं, 7 और 8 के दरमियान भी है, तो वो एक्सेप्टेबल है आजकल की रिसर्च के हिसाब से। जी, आपने बिल्कुल ये सही कहा। इसमें ये क्या डॉक्टर से कंसल्ट करना ज़रूरी है, क्योंकि अभी भी एक ग्रुप ऐसा है उसमें यंग लोग हैं या जिनकी डाइट या ओरल हाइपोग्लाइसेमिक से उनकी डायबिटीज़ कंट्रोल है, या उनका कोई अभी एंड ऑर्गन डैमेज नहीं हुआ, जिनको हार्ट डिजीज़ या कॉम्प्लिकेशन नहीं हुई, तो उसमें अभी भी हम एडवाइस यही करते हैं कि 7 बिलो या 6.5 रखें, क्योंकि उसमें हाइपोग्लाइसीमिया और रिस्क इतने नहीं होते, तो उनमें अभी भी टाइटर कंट्रोल रिकमेंडेड है, तो इसलिए डॉक्टर से कंसल्ट करना ज़रूरी है। अच्छा, और ये एक और चीज़ है कि लोगों में कंसेप्ट होता है कि जी डायबिटीज़ का ताल्लुक है, जी आप शुगर खाएंगे तो डायबिटीज़ होगी, तो मैं मीठा नहीं खाऊँ तो मुझे डायबिटीज़ नहीं होगी, तो इसमें क्या? श्योर, तो इसमें ये कि मोस्टली ये जेनेटिक डिसऑर्डर है, और इसके अलावा ऑल्सो ऑब्वियसली सिर्फ शुगर खाने से डायबिटीज़ आपको नहीं होती, डायबिटीज़ जो हर चीज़ आप खाएंगे वो कन्वर्ट होगी शुगर में, नहीं? जी बिल्कुल, तो उसमें ये है कि ये जो यूजुअली होती है इंसुलिन प्रोडक्शन आपकी बॉडी में कम हो जाती है ऑटो इम्यून प्रोसेस की वजह से, या इंसुलिन रेजिस्टेंस डेवलप हो जाती है, तो वो अपना काम नहीं करती। अब जाहिर है कि इसके अलावा अगर आप डाइट पे कंट्रोल नहीं रखेंगे, अगर आपकी डायबिटीज़ स्टेब्लिश हो गई है, तो वो अनकंट्रोल्ड हो सकती है, मगर इसकी वजह से सिर्फ आपको डायबिटीज़ होती नहीं है यूजुअली। सही, तो मतलब आप अगर आपको डायबिटीज़ नहीं है तो आप सब कुछ खा सकते हैं, अपने आप को महरूम ना करें, सब कुछ खाएं, और अगर है तो फिर एहतियात करें। जी, और मॉडरेशन के साथ। सही। अच्छा, आप आज के टॉपिक की तरफ आते हैं। महबूब जो है वो सिर्फ एक बहुत अच्छे कार्डियोलॉजिस्ट है, पूरी बेलर क्लिनिक में कार्डियोलॉजी माशाल्लाह चला रहे हैं। तो ये बताएं कि कॉमन दिल के अमराज या जो आम दिल के अमराज नज़र आते हैं लोगों में वो क्या हैं, और फिर थोड़ा सा ये बताएं कि सबसे ज़्यादा मुश्किल किन अमराज में आपको लोगों को एजुकेट करने में या ट्रीट करने में होती है, तो ज़रा इस बारे में कुछ बताएं। वेरी गुड क्वेश्चन। हार्ट का जो प्रॉब्लम है इसको एक्चुअली हमें देखना चाहिए बहुत वाइडर एस्पेक्ट में, क्योंकि हार्ट की जो इन्वॉल्वमेंट है इट इज़ विद मल्टीपल सिस्टम्स, एज डॉक्टर रियाज मेंशन, डायबिटीज़ फॉर एग्जांपल प्रीडिस्पोजेस हार्ट डिजीज, हार्ट हाइपरटेंशन और हाई ब्लड प्रेशर प्रीडिस्पोजेस टू हार्ट डिजीज। जब हम हार्ट को देखते हैं फॉर ईजी अंडरस्टैंडिंग, हार्ट को इफ यू लुक एट इट, इट इज़ अ पंप, सो इट पंप्स ब्लड, इट नीड्स ब्लड फ्लो टू पम्प द ब्लड, तो उसके लिए इसकी आर्टरीज हैं जो कि खून की शरियाने हैं, इसी तरह मसल है हार्ट का, और हार्ट के अंदर नर्व्स हैं, तो ये तीनों सिस्टम्स अफेक्ट हो सकते हैं। अगर किसी को हार्ट का हार्ट मसल वीक हो जाता है तो उसको हम हार्ट फेलियर या कंजेस्टिव हार्ट फेलियर कहते हैं। इसी तरह अगर हार्ट की शरियानों में, दिल की शरियानों में ब्लॉकेजेज आ जाती हैं तो उसको कोरोनरी आर्टरी डिजीज कहा जाता है, और अगर नर्व्स के अंदर ब्लॉकेजेज आ जाती हैं तो उसको कंडक्शन डिसऑर्डर। ये डिफरेंट किस्म के डिसऑर्डर्स हैं और इनकी प्रेजेंटेशन जो है वो फ़र्क हो सकती है। मोस्ट कॉमन जब हम हार्ट की बात करते हैं तो जो सबसे पहली चीज़ आती है वो आती है एंजाइना या चेस्ट पेन। पेशेंट्स को अगर चेस्ट पेन हो रहा है इट कुड बी फ्रॉम ब्लॉकेजेस इन द हार्ट आर्टरी, जो उसको आम जबान में हम दिल का दौरा कहते हैं, वो क्या होता है? सो दिल का दौरा जो है हार्ट अटैक बेसिकली को कहते हैं, और अगर आपको ऑल ऑफ अ सडन चेस्ट पेन शुरू हो गए और सीवियर चेस्ट पेन, तो इट
मीन्स कि आपकी जो एक खून की आर्टरी है या नाली जो है वो 100% ब्लॉक हो गई है और एक बिग पोर्शन जो हार्ट का जो एक मेजर चंक है उसको ब्लड फ्लो एकदम से एब्रप्टली रुका है, तो उसकी वजह से आपको चेस्ट पेन है। उस सिचुएशन में पेशेंट को फौरन इमरजेंसी रूम जाना चाहिए क्योंकि अर्ली प्रेजेंटेशन रिजल्ट्स इन बेटर आउटकम्स। जितनी जल्दी आप जाएंगे और ट्रीटमेंट शुरू होगी उतना ही बेहतर रिजल्ट्स भी हैं। तो फिर कुछ पेशेंट्स होते हैं जो कि उनको हार्ट फेलियर होता है, हार्ट फेलियर ब्लॉकेजेस से भी हो सकता है और अदर प्रॉब्लम जिसमें हाई ब्लड प्रेशर है उससे भी हो सकता है। और उसकी जो सिम्टम्स होते हैं यूजली पेशेंट चलने फिरने में वीकनेस महसूस करते हैं या उनको चलने फिरने में सांस फूलता है या एनर्जी कम हो जाती है, टांगों पे स्वेलिंग शुरू हो जाती है, तो इस तरह। और कई दफ़ा पेशेंट्स जो कहते हैं बेहोश हो गए से सिंकोपी जिसको कहते हैं, दैट कैन आल्सो बी सिम्टम ऑफ हार्ट। इसके अलावा और क्या देखने में आता है हार्ट की? तो ये तो आपने ये चीज़ें बता दी, फिर इसके अलावा कुछ और चीज़ें भी देखने में आती हैं हार्ट की? यानी कि अगर कोई आपके पास आते हैं जो रिदम प्रॉब्लम्स होती हैं हार्ट की जिसे हम कहते हैं, कोई आते हैं प्रीमेच्योर बीट के साथ, ये वो भी आते हैं मरीज? बहुत सारे पेशेंट्स आते हैं, आप देखें जो क्लिनिक में जैसे हम देखते हैं कॉमन प्रॉब्लम जो होते हैं, इनके अलावा पैल्पिटेशन हमारी पॉपुलेशन में काफ़ी कॉमन है, पैल्पिटेशन घबराहट या घबराहट जो कहते हैं, और खासतौर पर खवातीन में काफ़ी होता है जिसमें हार्ट रेट एकदम से तेज हो जाता है जी, और वो रिदम प्रॉब्लम जिसको पैल्पिटेशन। तो आपने कहा हार्ट रेट तेज हो जाता है, तो कितना हार्ट रेट आप लोग समझते हैं कि नॉर्मल है? क्योंकि उसमें तो वेरिएशन बहुत है, 60 से 100 तक तो वो है, लेकिन कितने हद तक आप लोग समझते हैं कि अगर 100 है या 105 है तो ठीक है, 110 है तो ठीक है, हार्ट रेट कितने हद तक आप समझते हैं कि कोई फिक्र की बात नहीं है? जो यंगर लोग हैं उनका हार्ट यंग की क्या डेफिनेशन है आजकल? तो आजकल तो 65 इज यंग। ओके ठीक है, चले फिर, हम काफी उम्र है अभी। लेकिन हम लोगों के पास एक सिंपल फार्मूला है व्हिच इज 220 माइनस एज ओके वुड बी द मैक्सिमम हार्ट रेट ओके फॉर एनीवन विद नॉर्मल मैकेनिज्म। ओके तो अगर किसी की 65 उम्र है तो आपने 220 से उसको माइनस कर दिया, ठीक है, अगर तो 155 तक उसके लिए ठीक है, 155 वुड बी मैक्सिमम जो कि आपका जो एक्सेप्टेबल है, एक्सेप्टेबल मैक्सिमम। दैट्स अ गुड फार्मूला, 100% ठीक। और मेजॉरिटी जब हम जैसे फॉर एग्जांपल किसी का अगर हम स्ट्रेस टेस्ट करते हैं तो वी जस्ट वांट देम टू डू 85% ठीक, या 85% तक कर ले तो दैट्स गुड। तो उससे अगर ऊपर जा रहा है तो देन वी स्टार्ट लुकिंग इनटू शॉर्ट सर्किट। ये तो बड़ा आपने बहुत वाइड रेंज बता दी क्योंकि 220 माइनस एज तो इसमें तो मतलब ये कि जैसे कई लोग मैंने देखा है कि जी 110 हार्ट रेट है तो परेशान है, 120 हार्ट रेट है तो परेशान है, तो उसमें उन्हें परेशान होने की इतनी जरूरत नहीं है। डिपेंड करता है, अब देखिए रेस्टिंग हार्ट रेट इज अ वेरी गुड प्रिडिक्टर ऑफ लॉन्ग टर्म आउटकम, यानी कि अगर आपका रेस्टिंग हार्ट रेट लो है इट मींस और उसमें आपके सिम्टम्स नहीं है, यानी कि जिस तरह आप वॉक कर रहे हैं, आप चल रहे हैं, आपका हार्ट रेट 55 रहता है तो दैट्स अ गुड साइन ठीक। अगर आपका 55 और आपको चक्कर आ रहे हैं तो दैट्स नॉट अ गुड साइन। तो लो रेस्टिंग हार्ट रेट इज अ साइन ऑफ वेल डेवलप्ड कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम। जिन लोगों का हार्ट रेट बेसलाइन तेज चल रहा है तो वो फिर उसमें देखना जरूरी है, लेकिन तेजी आपने वही फॉर्मूला बताया, 100 अगर है तो तेज है बेसलाइन। अच्छा, लेकिन 110 भी तेज है, यानी वो फिर 220 वाला फॉर्मूला नहीं है, 220 वाला फॉर एक्सरसाइज। अच्छा जी जी, वो जो है अगर आप एक्सरसाइज कर रहे हैं तो फिर दिस इज व्हाट यू विल सी, क्योंकि काफी लोग कहते हैं कि हमने एक्सरसाइज किया हमारा हार्ट रेट 150 पे चला गया, लेकिन रेस्टिंग हार्ट रेट अगर 105 110 है तो फिकर की बात। अच्छा फिर इसी तरह लोअर बताएं कि नीचे कितना? तो लोअर जो हम देखते हैं आप नॉर्मल की जो रेंज है वो 60 और 100 है ठीक, 60 से नीचे जब जाएगा तो फिर ईसीजी कराना जरूरी है, देखना चाहिए कि प्रॉब्लम है या नॉर्मल। अगर कोई सिम्टम नहीं है, आदमी नॉर्मल मज़ाहिर लग रहा है, कोई उनको परेशानी नहीं है, कोई सिम्टम नहीं है, जिसको हम हमारी लैंग्वेज में एसिम्टोमेटिक कहते हैं, और 50 है कई लोग इस बारे में बड़ा कंफ्यूज होते हैं कि हार्ट रेट कितना नॉर्मल है कितना नहीं है, क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, और कार्डियोलॉजिस्ट हर जगह अवेलेबल नहीं होते। तो वक्फे का टाइम होने वाला है तो छोटी सी एक ब्रेक लेते हैं। अच्छी गुफ्तगू हो रही है, थोड़ी सी गुफ्तगू डायबिटीज़ के बारे में हुई, थोड़ी सी गुफ्तगू हार्ट रेट के बारे में हुई, एक छोटा सा वक्फा लेंगे, उसके बाद जब वापस आएंगे तो गुफ्तगू को जारी रखते हुए हार्ट अटैक की जो उन्होंने बात की उसको जारी रखेंगे, चेस्ट पेन के बारे में बात करेंगे और गुफ्तगू का सिलसिला मज़ीद जारी रखेंगे। छोटा सा वक्फा, फिर उसके बाद वापस आएंगे। शुक्रिया।
This program is brought to you by डॉक्टर के साथ आपका मेज़बान आसिम शाह हाजिर है। वक्त पे जाने से पहले हम बात कर रहे थे तिब्बी अमराज के लिए आज का हमारा टॉपिक था दिल के अमराज और हम बात कर रहे थे हार्ट फेलियर और दिल के अमराज और हार्ट अटैक के बारे में। तो दोबारा आते हैं मेहमानों की तरफ। डॉक्टर रियाज, ये बताइए कि आप अस्पताल में काम करते हैं, आपके पास मरीज़ आते हैं, आपके पास देसी जिसको हम कहते हैं आम जबान में पाकिस्तानी इंडियन मरीज भी आते होंगे, तो आप क्या कंडीशंस देखते हैं इनमें कॉमन जो नज़र आती हैं लोगों में, मतलब दिल के अमराज के हवाले से आप क्या देखते हैं ज़्यादा? तो दिस इज़ अ वेरी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन स्पेशली फॉर अस एशियन पॉपुलेशन। तो इसमें हमारे जो व्यूअर्स हैं दे विल बी सरप्राइज टू हियर के जो इंसिडेंस ऑफ कॉरोनरी आर्टरी डिजीज़ है इट इज़ ऑलमोस्ट लोगों को बताएं कॉरोनरी आर्टरी डिजीज़ क्या है। जी, जो हार्ट की प्रॉब्लम्स जैसे हार्ट के ब्लॉकेजेस या हार्ट का वीक होना, तो ये इंक्लूड होती है हार्ट डिजीज़ में। तो इनका इंसिडेंस इन सम स्टडीज़ जो है ऑलमोस्ट 50% हायर देन द कॉकेशियन पॉपुलेशन। तो और एक जो सरप्राइजिंग जिसमें बात है कि जो एशियन जिसमें पाकिस्तानी बांग्लादेश एंड इंडियंस आते हैं तो उनमें जो हार्ट डिजीज़ देखी जाती है वो यंगर ग्रुप में काफ़ी ज़्यादा है। इवन 50 से जो कम के हैं उनमें अर्ली हार्ट डिजीज़ होती है। और जो सबसे इंटरेस्टिंग डाटा है कि ऑलमोस्ट 1/3 जो है ना बिफोर द एज ऑफ 65 दे गोना हैव अ मेजर कार्डियक इवेंट, तो विच इज़ अ वेरी वेरी हाई नंबर एक्चुअली। तो इसकी कुछ वजूहात हैं, एक तो ये कि जेनेटिक प्रीडिस्पोजिशन बहुत इंपॉर्टेंट है। इससे इंटरेस्टिंग जो इसमें बात ये कि जो एशियंस हैं उनका BMI जिसको कहते हैं बॉडी मास इंडेक्स, वो हालांकि जो है वो नॉर्मल के करीब होता है। बॉडी मास इंडेक्स लोगों के लिए बता देते हैं कि वो आपकी हाइट, आपका वेट और उन सबसे बिट डिपेंड करता है। अगर आपकी हाइट ज़्यादा है और आपका वेट ज़्यादा है तो उससे बॉडी मास इंडेक्स से फर्क, मतलब आपकी हाइट और वेट से उसका ताल्लुक है। तो ये इंटरेस्टिंग है कि जो बॉडी मास इंडेक्स है वो कॉकेशियन के बराबर ही यूजुअली होता है, मगर जो टाइप ऑफ ओबेसिटी देखी जाती है एशियन में वो अराउंड द एब्डोमेन एंड अराउंड द विसरल एरियाज। तो वो मतलब एक मर्द है तो टोन निकलेगी। हाँ, जरा पेट टाइट भी कर रहे हैं थोड़ा बोलते हो तो सांस रोक के सब खड़े होते हैं। बिल्कुल। तो उससे जो है ना वो हार्ट डिजीज़ का रिलेशनशिप ज़्यादा इंपॉर्टेंट है बनिस्बत BMI के असल में। और इसके अलावा जो चीज़ें देखी जाती हैं कि अब जो पाकिस्तानी है वो डाइट, और विल टॉक अबाउट दैट, तो उनकी कुछ डाइट हैबिट्स। हम ये कहते हैं कि पाकिस्तानी डाइट, और अभी उसके बारे में हम बात करेंगे मज़ीद तफसील से। आपने डाइट की बात की, अच्छी बात की, लेकिन पाकिस्तानी डाइट की हम बहुत बात करते हैं, लेकिन हम अगर यहाँ देखते हैं तो यहाँ हर चीज़ मेगा साइज़ है। जी, हम अगर मैकडोनल्ड जाएँ तो वो मेगा साइज़ है, हर चीज़ मेगा साइज़ है। इतने फ्रेंच फ्राइज़ हमने पाकिस्तान में कभी देखे नहीं जितने यहाँ लोग खा रहे हैं, और बेगल्स और ये और वो। तो हमारी डाइट वैसे तो ख़राब है, तो क्या चीज़ हमारी मतलब है? जी, तो इसमें सबसे बड़ा है कि जेनेटिक प्रीडिस्पोजिशन। अब इसमें अगर आप डिटेल में जाते हैं तो यानी हमें ये जायदाद में मिल रही है। जी, बिल्कुल। इसमें कुछ चीज़ें होती हैं, वो व्यूअर्स को बताते चलें कि जो एशियन पॉपुलेशन में जो इंसुलिन रेजिस्टेंस होती है ना वो मच हायर देन कॉकेशियन पॉपुलेशन है। तो इसमें अगर इनको डायबिटीज़ नहीं भी होती, नॉर्मल शुगर है, तो इसके बावजूद भी सिर्फ डाइट का कसूर नहीं है, थोड़ी सी जायदाद में या इनहेरिटेंस में हमें जो मिल रही है या जीन्स में हमारी जो आ रही है उसका भी कसूर है। जी बिल्कुल। और जो एशियंस यहाँ पे रहते हैं वो 2-3 जनरेशन के बाद लाइकली जो उनका इंसिडेंस है वो करीब आ जाएगा कॉकेशियन के। तो इसके अलावा और प्रीडिस्पोजिशन इसमें जो एक बैड कोलेस्ट्रॉल और गुड कोलेस्ट्रॉल होता है, तो वो जो एशियन पॉपुलेशन में जो गुड कोलेस्ट्रॉल है वो HDL जिसको कहते हैं, वो जो है वो यूजुअली लो होता है बनिस्बत कॉकेशियन। जी बिल्कुल। जी, लेकिन उसकी एक और वजह ये कि एशियंस, कितने एशियंस जो फर्स्ट जनरेशन एशियन है जिसे हम लोग हैं, वो जिम जाते हैं, बहुत कम जाते हैं। जी, जबकि यहाँ के लोग सब जिम जा रहे हैं तो एक्सरसाइज कर रहे हैं, तो वो भी मेरे ख्याल एक फैक्टर है। जी बिल्कुल। ऑब्वियसली जो है वेट और एक्सरसाइज फिजिकल एक्टिविटी जो है इसका बहुत हाई रिलेशनशिप है। तो एशियन पॉपुलेशन में ये कि एक तो डिजीज सीवियर होती है और अर्ली होती है। तो ये आपने दो बड़ी खास बात बताई, तो डिजीज सीवियर होगी और अर्ली होगी। अच्छा, इसी सिलसिले को आगे लें तो महबूब ये बताएं कि अब जब इन्होंने कहा कि डिजीज अर्ली होगी सीवियर होगी, तो हमने ये बड़ा देखने में आया है दिल के अमराज के बारे में कि कई लोग ये कहते हैं कि
मेरे भी एक दोस्त थे, उन्होंने मुझे कहा कि जी आप एक्सरसाइज टॉलरेंस टेस्ट करा लें, ETT जिसे हम कहते हैं, वो करवा लें, अगर वो सही आया तो आप एक साल तक आप ठीक है, आपको उन्होंने मोहर लगा दी कि जी खुली छुट्टी, अब आपको कुछ नहीं होगा, यानी योर लाइफ इज काइंड ऑफ गारंटीड एक साल तक। और कुछ लोग कहते हैं कि जी अब न्यूक्लियर करा लें, अगर वो आपका सही है तो आपको क्या 2 साल की छुट्टी। तो क्या इसमें आप थोड़ा बताएं इसके बारे में कि क्या है एक्सरसाइज टॉलरेंस, और क्या ये बात सच है कि अगर आपने एक्सरसाइज टॉलरेंस टेस्ट कराया तो 1 साल तक कोई आपको मेजर कार्डियक प्रॉब्लम होने का चांस नहीं है, और अगर न्यूक्लियर कराया तो क्या 2 साल तक, तो इस बारे में थोड़ा बताएं। जी, तो जब हम हार्ट की फंक्शन देखते हैं तो काफ़ी डिफरेंट तरीके से, मुख्तलिफ तरीके से हम स्ट्रेस टेस्ट करते हैं हार्ट का, और एक्सरसाइज टॉलरेंस टेस्ट जो तो वो ट्रेडमिल पे भागना जो जी 8 मिनट 7 मिनट या 10 मिनट जी ये मॉनिटर होगी और उसमें इंक्लाइन होता है। ठीक, तो जैसे जैसे स्टेज बढ़ती है स्पीड बढ़ती है और इंक्लाइन बढ़ता है। ठीक, तो अगर आप 7, 8, 9, 10 मिनट्स करते हैं तो 3 स्टेज आपने कम्प्लीट की, तो और आपका ECG नॉर्मल है, आपको सिम्टम्स कोई नहीं हुए, चेस्ट पेन नहीं हुआ, ब्लड प्रेशर रिस्पॉन्स ठीक था, तो दैट्स अ वेरी रीअश्योरिंग टेस्ट विच टेल्स अस कि अगर आपने अपने लाइफस्टाइल को मेंटेन किया, हेल्दी लाइफस्टाइल को, तो अगले साल में आपको इवेंट रेट वेरी लो। ठीक, लेकिन खुली छुट्टी नहीं है, क्योंकि अगर आप इसको एज अ गारंटी ले लें और आप अपना डाइट जो है वो, तो वो बेकार है, खुली छुट्टी तो सिर्फ अल्लाह दे सकता है। तो जो स्ट्रेस टेस्ट ट्रेडमिल का है 70% इसकी सेंसिटिविटी है। ओके, तो अगर हम पॉपुलेशन देखें जिसमें ज्यादा प्रेवलेंस है, जैसे कि हमारी देसी पॉपुलेशन है जी, तो उस वहां पे सेंसिटिविटी हैज टू बी हाई। अगर हाई सेंसिटिविटी नहीं है तो फिर आप मिस कर सकते हैं, बेकार है। तो उस लिहाज से फिर तो जो 70% का मतलब है 3 में से सिर्फ 2 की है, 1 की नहीं है, और हम यहाँ 3 लोग बैठे हैं। हाँ, तो 1 को हो सकता है, बिल्कुल, ये तो मसला हो गया। इसको हम बेहतर कर सकते हैं बाय एडिंग न्यूक्लियर टेस्ट ऑन टॉप ऑफ इट। न्यूक्लियर में बेसिकली हम एक IV के थ्रू ट्रेसर देते हैं जो कि रेडियो न्यूक्लाइड होते हैं, और उसके थ्रू हार्ट के अंदर कितना अपटेक है वो देख सकते हैं। तो इट एड्स टू सेंसिटिविटी अबाउट 85%। तो फिर इट बिकम्स अ वेरी अ लॉट मोर रीअश्योरिंग कि आपने ट्रेडमिल किया साथ न्यूक्लियर किया तो बेहतर। तो उसकी क्या 2 साल तक जैसे वो कहते हैं या समथिंग 2 to 5 years? अच्छा, 2 to 5 years, तो माशाल्लाह उसकी बेहतर है और ज्यादा। सबसे बेस्ट तो होता है फिर एंजियोग्राफी, लेकिन वो इनवेसिव प्रोसीजर, उसमें फिर आप देख लेते हैं कि प्रॉब्लम है कि नहीं। अच्छा, एंजियोग्राफी की आपने बात की, तो आजकल स्टेंट्स बहुत देखने में आया है, स्पेशली कई लोग डॉक्टर्स पे ये चार्ज लगाते हैं, मैं नहीं लगा रहा लेकिन दूसरे लोग कहते हैं, खासकर कार्डियोलॉजिस्ट पे, कि आप कार्डियोलॉजिस्ट के पास जाएंगे एक एज के बाद तो वो स्टेंट डाल देते हैं, सब नहीं लेकिन काफ़ी कार्डियोलॉजिस्ट, और वो एक क्लास से है भी कि जारी बात है, अगर आदमी 50 का 55 का 60 का है तो कुछ तो आर्टरीज में ब्लॉकेट होगी, तो आप थोड़ा सा ये भी बताएं कि ये जो लोग कहते हैं कि जी 2 आर्टरी ब्लॉक है, 3 ब्लॉक है, 4 ब्लॉक है, तो एक तो उसमें ये कि क्या नॉर्मल है, एज के साथ कुछ तो प्रोसेस चल ही रहा है, जाहिर सी बात है, और उसमें नॉर्मल है, अगर कुछ नॉर्मल है या नहीं है तो उसके बारे में कुछ बताएं, और ये कि क्या स्टेंट वाकई थोड़ा ज़्यादा पड़ते हैं ज़रूरत से। तो जो कोरोनरी आर्टरी डिजीज हम कहते हैं, जो प्लाक फॉर्मेशन है, इट स्टार्ट्स ऑन डे 1, जैसे हम पैदा हुए तो शुरू हो जाती है। अब इट डिपेंड्स ऑन अस कि हम किस तरह अपना ख्याल रख रहे हैं, तो देसी तो नहीं रख रहे। एग्जैक्टली, तो वो फिर हर बंदा जो है, जैसे डॉक्टर राज ने बताया कि जेनेटिक कंपोनेंट बहुत ज्यादा है, मेटाबॉलिक सिंड्रोम बहुत ज्यादा है, उसकी वजह से प्लैक्स आर वेरी एग्रेसिव अर्ली ऑन। तो जो स्ट्रेस टेस्ट है, इट विल नॉट बी पॉजिटिव अनलेस द ब्लॉकेज इज मोर देन 70%। 70% ब्लॉकेज का मतलब ऑलरेडी ये है कि आपका जो हार्ट है अब इस लेवल पे आ गया है कि इट कैन नॉट कॉम्पनसेट फॉर द ब्लॉकेज बाय इंक्रीजिंग ब्लड फ्लो। तो जो स्टेंट्स हैं, स्टेंट्स आर इंडिकेटेड इन पेशेंट्स हु आर हैविंग चेस्ट पेन्स और एंजाइना सिम्टम्स दैट आर एक्चुअली रिलेटेड टू अ ब्लॉकेज। तो जो मोस्ट ऑफ द टाइम आप देखें, हमारे जो पेशेंट पॉपुलेशन है इन जनरल, क्लिनिक में बहुत कम पेशेंट्स हमारे पास देसी आते हैं जो कहते हैं हमें हेल्थ स्क्रीनिंग करानी है। तो मेजॉरिटी पेशेंट्स अब आते हैं, हम लोग स्क्रीनिंग पे बिलीव नहीं करते, हम तो अल्लाह तवक्कुल पे ज्यादा बिलीव करते हैं, तो वो लेकिन व्हिच इज गुड, लेकिन फिर भी अल्लाह ने ये नहीं कहा कि आप, अल्लाह ने जो है हमें दिमाग भी दिया है सोचने के लिए कि आप अपना ख्याल रखें, क्योंकि बॉडी जो है एक अमानत है, बिल्कुल, तो हमें इसका ख्याल रखना है। बहुत अच्छी बात। तो जब पेशेंट्स आते हैं तो ऑलरेडी उनको चेस्ट पेन होता है। अब अगर आपके पास चेस्ट पेन है और आपकी ब्लॉकेज है, तो देर आर डिफरेंट वेज टू ट्रीट। एक तरीका है मेडिसिन से ट्रीट करने का, विच इज बेसिकली मैनेजिंग द सिम्टम्स। दूसरा तरीका है कि आप ब्लॉकेज को किसी तरीके से या तो बाईपास करें, जैसे सर्जरी है,
या फिर उसको आप क्लीन करके वहाँ पे स्टैंड डाले ताकि वहाँ पे हीलिंग हो जाए वेसल के अंदर और वो प्लैक जो रिस्पॉन्सिबल है सिम्टम्स के लिए वो खत्म हो जाए. तो दैट्स वेयर स्टैंड्स कम इन. और तो क्या स्टैंड जरूरत से ज़्यादा पड़ रहे हैं आजकल? मतलब ये कि अगर इंडिकेशन 10 स्टैंड की है तो हम किसी वजह से 10 12 15 डाल रहे हैं, कुछ ऐसा भी है? देखें काफ़ी केसेस हुए हैं इस तरह के डिफरेंट स्टेट्स में जो आपने देखे होंगे, न्यूज़ में भी आए कि डॉक्टर उनके साथ एक डॉलर का अमाउंट भी होता है. एग्जैक्टली, क्योंकि हर स्टैंड जो है आप जब डालते हैं तो आप रिइंबर्स करते हैं उसके, तो इंश्योरेंस विल पे फॉर द स्टैंड, लाइक इट विल नॉट पे यू फॉर द नंबर ऑफ स्टैंड्स. अगर आपने एक ऑर्डर में 5 स्टैंड डाल दिए तो आपको फिर पैसे तो वही मिलने हैं. हाँ, तो इट्स नॉट द नंबर ऑफ स्टैंड्स. लेकिन व्हाट्स हैपनिंग इज, अगर आप देखेंगे कि कॉम्प्लेक्सिटी ऑफ द डिजीज इज इंक्रीजिंग और उसकी वजह से आप हमारे पास पेशेंट्स आते हैं, बाईपास ऑलरेडी हो चुका है, बाईपास के ऑप्शन नहीं है, ब्लॉकेजेस हैं और चेस्ट पेन भी है, तो उनको फिर स्टैंड्स की जरूरत पड़ती है. टेक्नोलॉजी इतनी एडवांस हो गई है कि जो पहले ब्लॉकेज जिस पर हम कहते थे आप घर जाएं दुआ करें अल्लाह में से, उनमें भी हम अब अटैम्प्ट करते हैं कॉम्प्लेक्स ब्लॉकेजेस को टू इम्प्रूव पेशेंट्स क्वालिटी ऑफ लाइफ. तो देर मे बी सम इंस्टेंसेज जहाँ पे शायद स्टैंड्स ज़्यादा डले हों, लेकिन इन जनरल केयरफुल बात की है उन्होंने अपनी कम्युनिटी को काफ़ी, लेकिन इन जनरल इट्स वेरी वेल रेगुलेटेड. अच्छा दूसरा ये बताएं कि एस्प्रिन के बारे में आपका क्या ख्याल है? कई लोग कहते हैं कि एक सर्टन एज के बाद बेबी एस्प्रिन जिसे कहते हैं वो 81 या कितने मिलीग्राम की वो ले लेनी चाहिए. लेनी चाहिए नहीं लेनी चाहिए, क्या आप क्या कहते हैं इसमें? ये कि स्टडीज़ ने शो किया कि अगर आप हाई रिस्क हैं एक्चुअली आपको, जैसे हाई रिस्क क्या, जैसे अगर आपको ब्लड प्रेशर है, डायबिटीज़ है, नॉन कॉर्नरी आर्टरी डिजीज में तो आपका मस्ट हो जाता है. किस एज की बात? तो 55 के ऊपर यूजुअली अगर आपके हाई रिस्क हैं. इसमें जो कैलकुलेट आप इस तरह से करते हैं कि ओवर नेक्स्ट 10 ईयर्स आपका चांस ऑफ डेवलपिंग हार्ट डिजीज इफ इट्स मोर देन 10% देन इट्स एडवाइजेबल टू यूज एन एस्प्रिन. तो 55 एंड अबव, आई मीन अगर आपको हार्ट प्रॉब्लम्स होने का चांस है जो हाई रिस्क ओबेसिटी हाइपरटेंशन डायबिटीज है तो इट्स एडवाइजेबल टू टेक इट. आप क्या कहते हैं जी? तो जैसे डॉक्टर याद ने भी आपको बताया, एक कैलकुलेटर है, इट्स वेरी सिंपल कैलकुलेटर जिसमें आपकी एज, आपका ब्लड प्रेशर कितना है, ब्लड प्रेशर इज मेडिकेशन ले रहे हैं कि ले रहे हैं, कोलेस्ट्रॉल लेवल कितना है, एचडीएल एलडीएल और फिर डायबिटीज, तो अगर उनको आप उसमें डाल दें तो फ्रेमिंगम रिस्क स्कोर हम कैलकुलेट करते हैं. इसी तरह का एक और नया रिस्क स्कोर अभी डेवलप हुआ है जो अमेरिकन कॉलेज ऑफ कार्डियोलॉजी प्रमोट कर रहा है, तो उस पर हम रिस्क देखते हैं. एनीवन हु इज डायबिटिक और हैज एंड स्टेज रिनल डिजीज या किडनी डिजीज है बिकॉज ऑफ इधर डायबिटीज और हाई ब्लड प्रेशर और लॉन्ग स्टैंडिंग हाई ब्लड प्रेशर, दैट इज नॉट, उन पेशेंट उनमें डेफिनेटली आई वुड रिकमेंड एस्पिरिन स्टार्टिंग 55 के बाद. सम पेशेंट्स आई इवन टेल 45 एंड देयर आर द वंस हु आर वेरी हाई रिस्क. ओके, लेकिन उसमें कोई पेट का या कोई गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल का खतरा नहीं होता? जब भी एस्पिरिन लेंगे तो स्टमक अपसेट हो सकता है, स्पेशली जिस तरह की हमारी डाइट है उसमें वेले, लेकिन आजकल जो आप ले रहे हैं वो तो एंटेरिक कोटेड होती है तो वो फिर इस ओवर द काउंटर इट्स एंटेरिक कोटेड, तो रिस्क कम है और खाने के साथ अगर लें तो और भी कम हो जाना चाहिए. लेकिन अगर रिस्क फैक्टर्स है तो आम आदमी ना लें, आम आदमी ना, मतलब इट्स नॉट अ बेनाइन मेडिसिन. ओके, मतलब जैसे अगर मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है तो मैं ना लूँ, लेकिन किसी को रिस्क फैक्टर है तो वो लें. अच्छा, एक और चीज़ लोगों को बताते चलें कि अगर किसी आदमी को घर में बैठा है या औरत है, आदमी है जो भी है, वो घर में बैठे हैं और एकदम उनको चेस्ट पेन होने लगे तो उनको क्या करना चाहिए? और चेस्ट पेन, मेरी चेस्ट पेन से मुराद है कि हार्ट अटैक जिसको हो रहा है, तो जिसको हम कहते हैं कि दिल का दौरा पड़ रहा है, तो एक तो उसके साइंस बता दें, कॉमन साइंस, क्योंकि हर आदमी अक्सर लोग कन्फ्यूज़ करते हैं दिल के दौरे को बदहजमी से, और कभी कभी नुकसान भी होता है उसका, और कभी कभी वाकई बदहजमी होती है, तो एक तो सही साइंस क्या है हार्ट अटैक वाले चेस्ट पेन्स के, और अगर है तो क्या करना चाहिए? तो जब किसी को हार्ट अटैक होता है या दिल का दौरा पड़ता है तो उसके जो साइंस हैं दे कैन बी वेरिएबल. तो जैसे कहते हैं कि अगर डायबिटीज़ है तो उसमें तो बड़े वेरिएबल होते हैं, कभी कभी कुछ भी नहीं होते. काफ़ी सारे डायबिटिक पेशेंट्स को साइलेंट हार्ट अटैक, बिल्कुल बिल्कुल, और उस वक्त पता चलता है जब पेशेंट जाता है कि मेरा स्टमक, उनको तो कहते हैं पूरे जिस्म में कहीं भी हो सकता है, नाव के ऊपर कहीं भी हो सकता है, ज़रूरी नहीं है कि लेफ्ट साइड पे ही हो या कुछ हो. आमतौर पर जो क्लासिक एंजाइना जिसे कहते हैं, जो टिपिकल एंजाइना है, वो पेशेंट्स का लेफ्ट साइड पे प्रेशर, पेन, या जैसे कोई बैठा हुआ है, आप क्लासिक साइन है कि हैवीनेस ऑन द चेस्ट, ठीक, दे मे फील सम रेडिएशन और पेन मे बी ऑन द जॉ, ओके, नेक, आर्म, मोस्टली ऑन द इन साइड, ऑन द इनर आर्म, और लेफ्ट साइड, जी लेफ्ट साइड पे, ये तो क्लासिकल हो गया, क्लासिक, इट विल गेट वर्स विद एक्सर्शन, इट विल गेट बेटर विद
stopping the exertion. Okay, ठीक है. तो और अगर डायबिटीज है तो साइलेंट भी है. साइलेंट डायबिटीज पेशेंट में जस्ट फील के बदहजमी हो गई है जैसे ना, अपसेट स्टमक हो रहा है, या सिर्फ आर्म पेन हो रहा है, या प्रेशर है सिर्फ. okay. कोई एक भी इनमें से हो तो काफी है. और स्पेशली खवातीन में सिम्टम्स कैन बी मोर एटिपिकल. तो इट कुड बी राइट साइडेड शोल्डर पेन. अच्छा. इट कुड बी बगैर डायबिटीज के भी. जी. वुमेन हैव टेंड टू हैव एटिपिकल सिम्टम्स सम मोर देन मेन. जी. तो उस सूरत में क्या करना चाहिए? कई लोग कहते हैं कि अगर आपके पास एस्प्रिन है तो वो आप जबान के नीचे रख लें 911 कॉल करने से पहले, या 911 कॉल करें, लेट देम डील विद इट. तो आप कुछ घर में कर सकते हैं? जी जी. अगर आपको सिम्टम्स हो रहे हैं और आपको लग रहा है कि ये क्लासिक चेस्ट पेन हो रहा है, चेस्ट प्रेशर है, तो एस्प्रिन जो 81 मिलीग्राम वाली है उसको आप चबा लें और 911 को कॉल करना ज़रूरी है. उस सूरत में आप खुद ड्राइव ना करें कि मैं इमरजेंसी रूम साथ ही खुद चला जाता हूँ. 911 वाले आप EMS आके आपकी ECG करेगी उसी वक्त. अगर ECG अब नॉर्मल है तो उसकी बेस पे आपका जो है ना डिसाइड करना है हमने कि अगर आपने अगले आधे घंटे में कैथ लैब में जाना है प्रोसीजर के लिए, या हमने आपको एडमिट करना है, या ER के थ्रू जाके अपना टेस्टिंग करनी है फर्दर. तो बेस्ट वे के है कि आप ये 911 कॉल करें उसको, और अगर पेन रिजॉल्व हो गया तो वो आके आपको देखेंगे, तसली देके चले जाएंगे. लेकिन अगर आपको ज़रूरत पड़ती है हॉस्पिटल जाने की तो दैट विल बी द फास्टेस्ट वे. अदरवाइज आप खुद जाएंगे अगर ER ड्राइव करके या किसी के थ्रू, तो आप वेटिंग रूम में बैठेंगे पहले, फिर आपको नर्स देखेगी. लोग ये नहीं समझते कि 911 के दो फायदे हैं, एक तो ये कि आप पे लोड नहीं पड़ रहा और दूसरी बात आपको केयर फौरन मिल रही है. ठीक है. वक्फे का टाइम हो रहा है, लेकिन वक्फे को जाने से पहले 30 सेकंड में डॉक्टर रियाज आप मुझे ये बताएं कि आप क्योंकि अस्पताल में काम करते हैं और अस्पताल में जो मरीज़ आते हैं पाकिस्तानी आपके पास, अगर उनको इस तरह से चेस्ट पेन के साथ हार्ट अटैक होता है तो क्या वो फौरन आ जाते हैं, या ये कि वो इसको इग्नोर करते हैं और कम्प्लिकेशन के साथ आते हैं? इसमें अनफॉर्चुनेटली जो है वो जो एशियन पॉपुलेशन में ना थोड़ा सा इग्नोर करते हैं इसको, स्पेशली जो मैन है उसमें ये काफ़ी देखा गया है कि जो है उसमें ये होता है कि वो डिले करते हैं इवन फॉर द ट्रीटमेंट ऑफ हाइपरटेंशन एंड डायबिटीज़. तो इसकी वजह से जब आते हैं यूजुअली तो जो डिज़ीज़ ऑलरेडी काफ़ी एडवांस हो चुकी होती है और ऑलरेडी कॉम्प्लिकेशंस के साथ आते हैं. तो काफ़ी देखा जाता है कि काफ़ी सीवियर डिज़ीज़ इस वजह से पाई जाती है क्योंकि प्रिवेंशन कम है. ठीक. वक्फे की तरफ चलते हैं, इसके बाद वापस आते हैं तो बात करेंगे कोलेस्ट्रॉल के बारे में, गज़ा के बारे में. पखवे की तरफ चलते हैं इंशाल्लाह, फिर दोबारा आके बात करते हैं. बहुत शुक्रिया. This program is brought to you by आखिरी सेगमेंट, और आखिरी सेगमेंट में हम बात करेंगे गज़ा के बारे में. हम बात करेंगे गज़ा के बारे में, पाकिस्तानी गज़ा के हवाले से, देसी गज़ा के हवाले से, और बात करेंगे कोलेस्ट्रॉल, ट्राइग्लिसराइड. तो इस गज़ा के नाम से ही मुझे भूख लगनी शुरू हो गई है. तो रियाज ये बताइए कि हम ह्यूस्टन में रहते हैं, यहाँ तो हर वीकेंड 3 पार्टियाँ होती हैं, कभी कभी तो 4 पार्टियाँ होती हैं. तो क्या हम लोग करें अगर आप कभी कहेंगे कि अभी, अब मुझे पता है आप कहने वाले हैं अब ये नहीं खाएं, ये नहीं खाएं, ये नहीं खाएं, तो कैसे गुजारा होगा हमारा? तो आप पहले तो ये बताएं कि कोलेस्ट्रॉल के बारे में आप मुझे ये बताएं कि कोलेस्ट्रॉल जो है वो क्या होना चाहिए और नंबर क्या है, ट्राइग्लिसराइड क्या होना चाहिए, थोड़ा उसके बारे में बताएं. फिर हम गज़ा के बारे में बात करते हैं, फिर आप मुझे डराएंगे मुझे पता है, तो थोड़ा पहले ज़रा प्रीव्यू दें. श्योर. तो इसमें जो है वो आपके व्यूअर्स ने सुना होगा कि आपका जब फास्टिंग लिपिड प्रोफाइल या कोलेस्ट्रॉल का चेक, कितने घंटे की फास्टिंग होनी चाहिए? 8 आवर्स इज गुड इनफ. अच्छा, एक और मैंने चीज़ देखी है आजकल के कई डॉक्टर्स ने कहना शुरू कर दिया है कि फास्टिंग इज नॉट नेसेसरी. राइट. दे से इवन अगर आप रैंडम भी जा रहे हैं तो दैट्स ओके टू.
That's very true. I mean, अब जो latest study आई है तो उसमें है, मगर still we prefer कि अगर आप आपने देखा है ना, अब थोड़ा सा लोग कहना शुरू किया है. जी जी बिल्कुल बिल्कुल. तो इसमें जो cholesterol है ना, वो दो तरह के होते हैं, एक good cholesterol और एक bad cholesterol. Good cholesterol I'm sure हम लोगों में कम होता होगा, क्योंकि हम सही कह रहे हैं आप, बिल्कुल good cholesterol जिसका नाम HDL या high density lipoprotein है, तो उसका काम ये होता है वो cholesterol को ला के liver में लाते हैं और वहाँ metabolize कर देते हैं. वो बढ़ता है वॉकिंग से, एक्सरसाइज से, जो आपको बताएगी हम लोग कम होती है. जी, और इसके अलावा जो बैड कोलेस्ट्रॉल जिसको LDL कहते हैं, लो डेंसिटी लाइपोप्रोटीन, दावतों में जाने से कोई कोलेस्ट्रॉल नहीं बढ़ता. काफ़ी रिलेशनशिप है, काफ़ी रिलेशनशिप है. okay. तो जो LDL है ये वो कोलेस्ट्रॉल है जो आपकी आर्टरीज में डिपॉजिट होता है और फिर कॉम्प्लिकेशंस करता है. अब व्यूअर्स को इसके नंबर्स बताते चलें, क्योंकि ये नंबर्स जो है बड़े इंपॉर्टेंट है इसमें. जी जी जी. अब ये जो नई गाइडलाइंस आई है उसमें ये कि आपके कुछ क्राइटेरियाज हैं जिसपे आपको ट्रीटमेंट करना है. एक तो ये कि आपका LDL अगर 190 और अबव है तो इररिस्पेक्टिव ट्रीटमेंट इज इंडिकेटेड, और ट्रीटमेंट में ये कि आपको 50% रिडक्शन. तो ट्रीटमेंट से मुराद है दवा, यानी कि स्टेटिन या जो भी इसका होगा. इट हैज़ टू बी अ कॉम्बिनेशन. यूजुअली वी रिकमेंड फर्स्ट द डाइट्री अप्रोच एंड इफ दैट फेल्स देन द मेडिकेशन. देसी और कॉकेजियंस या यहाँ के या अफ्रीकन अमेरिकन जो भी, लेकिन देसी या नॉन देसी डाइट्री अप्रोच में आप भी बल के बारे में बताएं कि क्या रेशियो है. देसी डाइट्री अप्रोच से इम्प्रूव होते हैं जो एफर्ट करते हैं वो इम्प्रूव होते हैं परसेंटेज वाइज आपके ख्याल में क्या? देखिए, जो देसी के लिए एफर्ट करना बहुत ज़्यादा है, क्योंकि आप अगर डाइट देखें कॉकेशियन डाइट में क्या होगा, टेबल पे सैलड है, उसके साथ बेक चिकन होगा या कोई सैलमन है और थोड़ी बहुत ब्रेड. हमारी जो डाइट होगी उसमें ब्रेड या फिर राइस की बड़ी डिश होगी, साथ में डिश का साइज भी बड़ी कर दी. एग्जैक्ट. तो मतलब आप उसकी वजह से इट्स वेरी डिफिकल्ट. जब देसी लोग कोशिश करते हैं इट्स वेरी हार्ड. सुबह दो पराठे, चार आमलेट के अंडे, सही, तो वो बड़ा मुश्किल है. तो इस डाइट को थोड़ा सा और डिसेक्ट करते हैं कि इसमें जो है ना फैट एक डाइट का कंपोनेंट और कार्बोहाइड्रेट्स. जो फैट है ना वो कार्बोहाइड्रेट की डेफिनेशन मेरे नज़दीक ये है कि जो चीज़ मज़े की है वो कार्बोहाइड्रेट्स. बिल्कुल बिल्कुल. तो अब कार्बोहाइड्रेट्स में भी ना कि गुड कार्बोहाइड्रेट्स हैं और बैड हैं, इसी तरह फैट में भी हैं. तो सबसे पहले फैट जो है ना वो सैचुरेटेड फैट जो है, जिसमें रेड मीट आपका आ जाता है, फुल फैट मिल्क आ जाता है, तो दैट इज़ काइंड ऑफ बैड फैट, यू नो. और जो अनसैचुरेटेड है, जो प्लांट बेस्ड ऑयल है या सीड्स हैं या नट्स हैं, तो वो जो फैट होता है ना दैट इज़ इवन गुड फॉर हेल्थ. अच्छा, ऑयल की अगर आपने बात की तो आजकल जैसे बड़ा है कि ऑलिव ऑयल और कनोला ऑयल और ये, तो कौन सा ऑयल बेहतर है? तो इसमें सबसे ज़्यादा जरूरी कि एनी वेजिटेबल बेस्ड ऑयल, यू नो, आई मीन देर इज़ नॉट अ ह्यूज डिफरेंस बिटवीन दोज, बट एनी वेजिटेबल बेस्ड ऑयल इज गुड. वेजिटेबल ऑयल इज ओके. यस यस, इट इज़ बेटर. कॉर्न ऑयल इज ओके, वेजिटेबल ऑयल, कौन सा ऑयल बेहतर है पकाने के लिए? देखिए, जब आप ऑलिव ऑयल फॉर एग्जाम्पल इज बेस्ट अगर ये आप सिर्फ उसको गार्निश करें खाने को. ओके. इसमें जब आप कुक करेंगे तो इट विल बर्न और जो उसका जो बेनिफिट्स हैं वो खत्म हो जाते हैं. ओके. तो खाना, हमारे खाने पकाने के लिए सबसे अच्छा ऑयल कौन सा है? आई स्टिल थिंक ऑलिव ऑयल हैज लो इंडेक्स. लेकिन आपने कहा वो पक के तो वो हो जाएगा, तो आप उसको एंड पे थोड़ा सा ऐड करें. अच्छा, लेकिन अगर आप जैसे हमारा खाना कोई पका रहे हैं तो कैनोला ऑयल बेहतर है या वेजिटेबल ऑयल बेहतर है या कॉर्न ऑयल बेहतर है, कौन सा ऑयल खाना पकाने के लिए बेहतर है? मेरा तो ख्याल है कि इनमें से कोई भी इस्तेमाल करें लेकिन बहुत कम मिलता है. लेकिन कोई खास डिफरेंस नहीं है? डिफरेंस नहीं है. दोनों के पहले जब शुरू में आया था तो क्योंकि शुरू में ये था कि जी सिर्फ ऑलिव ऑयल से अगर आपने पकाया है, फ्राई भी कर लिया है, एक समोसा या पकौड़ा जो हम लोग अभी रमजान आ रहे हैं तो ये सब होगा, ऑलिव ऑयल में कर लिया तो वो कोशर हो गया या इतना कोई मेजर डिफरेंस नहीं, और मॉडरेशन में करना चाहिए. ठीक. अब जो आप कम डालें, तादाद कम डालें, लेकिन ऑलिव ऑयल से कोई खास, ऑलिव ऑयल वैसे अगर आप बगैर पकाए डालें तो ज़्यादा फायदा है. ओके, ठीक है. असल में जो सेकंड कार्बोहाइड्रेट्स का है वो कार्बोहाइड्रेट्स जो है ना वो सिंपल कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं और कॉम्प्लेक्स होते हैं. जो कॉम्प्लेक्स होते हैं उसमें शुगर्स आर के मॉलिक्यूल्स बंधे हुए होते हैं, तो जब बॉडी में जाते हैं तो वो इतनी जल्दी रिलीज नहीं होते. तो उसमें आपका जो है ना वो वीट आ जाता है, सीरियल्स आ जाते हैं, ग्रेन आ जाता है. रिलीज नहीं होते तो क्या वो देर तक ताकत देते हैं? जी, असल में जो प्रॉब्लम होती है ना, जो सिंपल कार्बोहाइड्रेट्स हैं जैसे आपका वाइट ब्रेड, पास्ता, राइस है, तो आप जब खाते हैं ना तो इमीडिएट रिलीज होकर आपके सिस्टम में चले जाते हैं, जिसकी वजह से आपको एक शुगर रश मिलती है. और स्टडीज हैव शोन दो शुगर रश that is more harmful than a slow release of carbohydrates. तो इसलिए concentrate ये करें कि जो जो complex carbohydrates हैं, जिसमें brown bread, wheat, grains, इस तरह की चीज़ें कम taste की हैं वो आप खा लें,
वही बात आ गई टेस्ट का, ठीक है। तो जैसे आपने बात की कि फिर कार्बोहाइड्रेट में वाइट ब्रेड, पास्ता, राइस, दीज आर नॉट गुड, मगर ब्राउन ब्रेड इज ओके, उस किस्म की चीज़ आप ले सकते हैं। इसी तरह चिकन और फिश आर बेटर देन, जी वाइट मीट इज बेटर देन द रेड मीट, और उसमें वो फैट का वही जो जाता है कि सैचुरेटेड फैट विच इज बैड, वो रेड मीट में होता है। अंडे के बारे में क्या आप कहते हैं, एग के बारे में? कई लोग कहते थे एग योक ना लें आप, क्योंकि कोलेस्ट्रॉल है, लेकिन अब नहीं कहते हैं, जी आप 4-5 एग लोग ले सकते हैं हफ्ते में, लेकिन व्हाट इज जितना जो पेशेंट्स ऑन कोलेस्ट्रॉल मेडिकेशन ऑलरेडी ले रहे हैं, स्टैटिन ले रहे हैं, या हार्ट डिजीज है, और एग जो है, आई टेल देम यू कैन हैव अप टू 2 एग्स विद योक इन अ वीक, ओके, उसमें कोई मसला नहीं है, क्योंकि थोड़ा बहुत कोलेस्ट्रॉल बॉडी को चाहिए, ठीक है, और बॉडी है, क्योंकि लो कोलेस्ट्रॉल कैन आल्सो कॉज प्रॉब्लम्स, एग्जैक्टली, देयर आर स्टडीज अबाउट कैंसर एंड ऑल ऑफ दैट, सो वो सारी स्टडी, मतलब इफ यू गो ऑन बोथ एक्सट्रीम्स, इट्स अ प्रॉब्लम, ठीक है, लेकिन ये है कि एक या दो अंडे योक के साथ अगर आपकी हार्ट डिजीज है तो आप ले सकते हैं हफ्ते में, कोई मसला नहीं है, कुछ, और एग इज एक्चुअली गुड सोर्स ऑफ प्रोटीन, तो प्रोटीन इज हाई प्रोटीन। अगर किसी को कोलेस्ट्रॉल नहीं है तो वो रोज एग ले सकता है? ले सकता है, कोई प्रॉब्लम, बॉइल कर ले, फ्राई ना करें, फ्राई ना करें, फ्राई अगर कर रहा है मिनिमम ऑयल में कर सकते, पाउच ले रहा है, इट्स ओके, क्योंकि बॉडी कैन हैंडल दिस मच कोलेस्ट्रॉल, ओके, अगर आप एक्टिव हैं, आपका लाइफस्टाइल अच्छा है तो इट्स नॉट। अच्छा, एग में अल्टरनेट्स आते हैं आजकल, जैसे एग बीटर्स है या वो एग वाइट्स है, तो देयर इज एनी डिफरेंस विद दैट, या देयर ऑल द सेम और व्हाट? अगर आप प्रोटीन डाइट पे जा रहे हैं और आपको अंडे पसंद हैं, तो दैट्स एन इजी वे ऑफ नॉट स्पॉइलिंग ऑल द योक्स। अगर आपने 12 अंडे खाने तो फिर उसमें से ये है कि ऑल एग पुराने जमाने में जैसे 80s और 90s में ये काफ़ी ट्रेंड आ गया था कि डाइट के ऊपर एक बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट वो था और काउंसलिंग भी बहुत की जाती थी, तो अभी भी वो है, मगर अब हम बेस करते हैं कि जो पॉसिबल है एक पेशेंट के लिए, आप इतना स्ट्रिक्ट ना कर दें कि वो पेशेंट जो सारा उसका प्लान ही जो खराब हो जाए। कोलेस्ट्रॉल कितना सही है? पहले जैसे 200 था, फिर थोड़ा और नीचे इन्होंने किया, अब क्या आजकल क्या कोलेस्ट्रॉल? जो नॉर्मल रेंज अभी टोटल कोलेस्ट्रॉल जो आपका है वो है 200 और लेस, ठीक है, नॉर्मल रेंज, तो 190 है तो इट्स ओके, हाँ, लेकिन फिर अब हम क्या करते हैं, डिसेक्ट करते हैं, टू एज डिस्कस बिफोर, एलडीएल जो बैड कोलेस्ट्रॉल कितना है, एचडीएल जो गुड कोलेस्ट्रॉल कितना है, ट्राइग्लिसराइड्स कितने हैं, और नॉन एलडीएल कितना है, क्योंकि जो डिफरेंट कोलेस्ट्रॉल के जो टाइप्स हैं दे ऑल कंबाइंड टुगेदर टू गिव यू टोटल। अगर आपके टोटल 200 है और 150 LDL है, तो that's not a good profile. Although total is normal, लेकिन आपका LDL जो bad cholesterol है वो बहुत ज़्यादा है। LDL लेकिन आपका कितना होना चाहिए? LDL risk factors के ऊपर depend करेगा। अगर आपके risk factors नहीं हैं, 160 से less होना चाहिए, और अगर एक risk factor है तो 130 से less होना चाहिए। अगर दो risk factor या coronary artery disease equivalent है, तो और कम होना चाहिए। तो preferably less than 100, ideally less than 70. Okay. जी. Okay. और उसमें भी risk देख रहे हैं आजकल, तो इंस्टेड ऑफ लुकिंग एट एब्सोल्यूट नंबर, ट्रीटमेंट के हिसाब से हम देखते हैं, अगर किसी का रिस्क ऑफ कार्डियोवैस्कुलर डिजीज इज मोर देन 7.5%, तो वहाँ पे फिर हम मॉडरेट इंटेंसिटी टू हाई इंटेंसिटी स्टैटिन थेरेपी रिकमेंड करते हैं रिगार्डलेस ऑफ कोलेस्ट्रॉल। तो एक आम आदमी के लिए तो बेहतर है कि वो डॉक्टर को दिखाए, क्योंकि उसको तो ये सब याद नहीं रहेगा। जी जी, इसमें ये सही, इसमें कॉमन सेंस की ये है कि अगर आपके रिस्क फैक्टर्स हैं एक्चुअली, जैसे आपको डायबिटीज़ है, हाइपरटेंशन है, और आपका चांस अगले 10 साल में डेवलप करने का है, तो आपको एग्रेसिव ज़्यादा होने की ज़रूरत है, तो ये बहुत की है। और इसमें टू एड ऑन टू इट के डॉक्टर आलम की बात के, जो जिनकी नॉन कॉरोनरी आर्टरी डिजीज़ है उसमें अब रिकमेंड हम लोग ये करते हैं कि स्टैटिंस इररिस्पेक्टिव ऑफ द नंबर जो है, क्योंकि इसका बेनिफिशियल इफेक्ट है। इसके अलावा डायबिटीज़ जिनको है तो उनका हम LDL 70 और ब्लो रिकमेंड करते हैं। जब स्टैटिन की बात की, कई लोग स्टैटिन लेते हैं, आपने भी जारी बातें सुना होगा, वो कंप्लेन करते हैं कि स्टैटिन हमने ली, हमारी टांगों में दर्द हो गया, हाथों में दर्द हो गया, हम नहीं ले सकते, हमने बंद कर दी। जी, तो ये स्टैटिन्स के कुछ साइड इफेक्ट्स हैं जो आपका डॉक्टर, स्टैटिन से मुराद है एस्पिरिन जैसे लिपिटोर है, इस किस्म की दवा, राइट। तो उसमें ये होता है कि इसमें दो तरह की कॉमन प्रॉब्लम होती है, मायोपैथी ये कॉज कर सकती है, उसमें मसल स्पैजम्स हो सकते हैं और पेन हो सकता है, मगर काफ़ी सारे जो पेशेंट्स स्टैटिन्स के होते हैं और उनको ये मसल स्पैजम होते हैं, तो वो एज्यूम कर लेते हैं कि ये स्टैटिन्स की वजह से हो रहे हैं। कॉमन मिथ भी है, मगर मशहूर भी है ये बात, लोग फौरन, मगर स्टडीज ने ये शो किया है कि आप जो है वो दवाई को ख़त्म ना करें, इसमें आप डॉक्टर के पास जाएं, अगर आपका कुछ लेवल्स आए हैं जिसमें CPK लेवल करते हैं, तो और ऑप्शंस हैं कि डोज को आप रिड्यूस कर सकते हैं, आप अल्टरनेट डे पे जा सकते हैं, मगर रिकमेंड हम यही करेंगे कि आप छोड़ें ना दवा को। अच्छा, ये बताएं कि एक आदमी का कोलेस्ट्रॉल नॉर्मल है, 200 है या 180 है या 170 है, कोई वो नहीं है, लेकिन वीकेंड पे
जैसे जिक्र हुआ कि बड़ी पार्टियां हैं, ये है वो है, और रेड मीट भी खाया गया और फैटी चीज़ें भी खाई गई, और अगर उसने वीकेंड पे क्योंकि ज़्यादा ख़ज़ा में बदपरहेजी हो गई एक स्टैटिन ले ली तो इज़ ओके? दिस नो डेटा क्योंकि इट्स मोर अबाउट लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन, मगर वीकेंड पे लाइफस्टाइल तो खराब हो गया। देखिए हाँ जी, अगर आपने जो स्टैटिन का जो इफेक्ट, मेरा मतलब है कि जिसको हम अपनी लैंग्वेज में PRN कहते हैं, एज नीडेड कहते हैं, अगर उसका डॉक्टर कहता है कि आप कभी ले लें, वुड दैट बी ओके? जो कोलेस्ट्रॉल एब्जॉर्प्शन होगी उसकी जो पीक टाइम होता है वो 2 घंटे के आसपास होता है, तो यूजुअली इट्स रिकमेंडेड कि आप पहले या राइट आफ्टर क्लोज टू योर हैवीएस्ट मील व्हिच इज गोइंग टू बी ऑन द पार्टी फॉर एग्जांपल। ठीक है, तो अगर आप तैयार होकर जा रहे हैं, आपने स्टैटिन ले लिए, तो आपका कोलेस्ट्रॉल एब्जॉर्प्शन शायद थोड़ी कम होगी, लेकिन इट्स नॉट रिकमेंडेड कि आप जो है PRN मेडिसिन इस्तेमाल करें, क्योंकि ये एक डेली मेडिसिन है। ठीक, जो इफेक्ट इसका है सिर्फ कोलेस्ट्रॉल पे नहीं है, इसका इफेक्ट इन्फ्लेमेशन रिडक्शन है, तो जो बॉडी के अंदर इन्फ्लेमेशन है उसको भी रिड्यूस करती है स्टैटिन थेरेपी। तो फॉर्मेशन ऑफ प्लाक्स जो है उसमें कोलेस्ट्रॉल के अलावा इन्फ्लेमेशन भी बहुत रोल प्ले करती है। और दूसरा सबसे बड़ा है कि इसमें अब्यूज़ का चांस है और मिसयूज़ का चांस है, क्योंकि अब्यूज़ का चांस क्या होगा? अब उसमें ये कि आप ये मिसयूज़ का तो समझ जाती है, अब ये कि आप डॉक्टर बन जी आप मतलब रिकमेंडेड से ज़्यादा डोज ले रहे हैं कि आज दो दावतों पे जाने हैं, जो क्या डिपेंड करता है, अगर आपके अगर दावत है या आपके अगर दावत है, अगर उनकी दावत अच्छी है तो दो की जरूरत पड़ सकती है, आपकी दावत अगर अच्छी है तो हो सकता है एक की जरूरत पड़े। तो इसमें हम हाइपोथेटिकली बात कर रहे हैं, कोई रेगुलेशन नहीं है, और हम रेगुलेशन की बात कर रहे हैं। कह रहा था कि अक्सर ऐसा होता है कि किसी उस पर आदमी ने बीफ ज़्यादा ले लिया, और बीफ आपकी नॉर्मल गज़ा शायद ना हो या ज़्यादा ना ले रहे हो जी, जी तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से असल में जो ये बैड कोलेस्ट्रॉल गुड कोलेस्ट्रॉल इट अफेक्ट्स ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम, ओवर 5 years, 10 years, 20 years, तो आप एक हफ्ते दो हफ्ते तीन हफ्ते से फ़ायदा नहीं है आपका, तो ये रिकमेंड बहुत जल्दी इफेक्ट कर जाता है जी कंपेरेटिवली कोलेस्ट्रॉल की नस्बत। ट्राइग्लिसराइड का लेवल जो है वो बड़ी जल्दी से ऊपर जाता है, और जो अर्ली जो पीक होती है खाने के बाद वो ट्राइग्लिसराइड ही की होती है, लेकिन ट्राइग्लिसराइड नीचे भी जल्दी जल्दी आएगा क्योंकि इट विल बी मेटाबोलाइज। लेकिन कैवियट ये है कि हमारी जो देसी पॉपुलेशन है, इसी तरह जितना हिस्पैनिक पॉपुलेशन में मेटाबॉलिक सिंड्रोम का रिस्क बहुत ज़्यादा है, उसमें इंसुलिन सेंसिटिविटी या इंसुलिन रेजिस्टेंस एक्चुअली इज हायर, तो जो ट्राइग्लिसराइड परसिस्ट फॉर अ लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम, और ट्राइग्लिसराइड ऑल्सो हैज एसोसिएशन विद इंक्रीज रिस्क ऑफ हार्ट डिजीज, इट्स नॉट एज स्ट्रॉन्ग एज LDL, अगर आप LDL के साथ रिस्क है ज़्यादा तो ट्राइग्लिसराइड का उससे फ्रैक्शन में है, मेरा 1/7%। अच्छा एक चीज़ बताएं, इसके बाद फिर हम मेटाबॉलिक सिंड्रोम की तरफ जाएंगे, कि ट्राइग्लिसराइड और कोलेस्ट्रॉल में ज़्यादा खतरनाक कौन सा है? ट्राइग्लिसराइड और LDL में LDL की जो एसोसिएशन है इज मच स्ट्रॉन्गर, स्ट्रॉन्गर वन। ठीक है, फॉर एवरी 1 gram इंक्रीज इन LDL बेस्ड ऑन सम ऑफ द हिस्टोरिकल डेटा देयर वाज 1% लाइफ टाइम इंक्रीज रिस्क ऑफ हैविंग अ मेजर कार्डियोवैस्कुलर इवेंट। इज इट फेयर टू से कि अगर आप रेड मीट और बीफ या इस किस्म की चीज़ ज़्यादा खा रहे हैं तो कोलेस्ट्रॉल आपका बढ़ेगा, लेकिन अगर आप फ्रेंच फ्राइज या फ्राइड आइटम खा रहे हैं तो ट्राइग्लिसराइड ज़्यादा बढ़ेगा? अगर आप फ्राइड खा रहे हैं तो उसमें फिर आप दोनों, लेकिन अगर फ्राइड में आपके कोई भी मीट आइटम नहीं है, सिर्फ फ्रेंच फ्राई टाइप चीज़ें हैं, तो कुछ तो LDL आपका ऑयल से भी आएगा, लेकिन ट्राइग्लिसराइड ज़्यादा बढ़ेगा, मतलब वो ज़्यादा उससे डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, लेकिन कोलेस्ट्रॉल पे भी आएगा, लेकिन वो ज़्यादा बढ़ेगा प्रोपोर्शनली उसकी नस्बत। इज इट फेयर टू से? और जो ट्राइग्लिसराइड जितना भी आपका बॉडी में आना है ना, वो फिर आपने इसको बर्न नहीं करना, तो उससे बनना है फैट, तो आपने डाउन की बात की थी ना, तो दैट्स वेयर इट इज गोइंग टू गो। और कितनी देर तक आप सांस रोकेंगे? तस्वीर के लिए तो पॉसिबल है, लेकिन लाइफ में तो पॉसिबल नहीं है। ठीक है, अच्छा आपने 2-3 दफ़ा मेटाबॉलिक सिंड्रोम की बात की, और नाज़रीन के लिए बहुत ज़रूरी है कि आप बताते चले कि मेटाबॉलिक सिंड्रोम क्या है। तो मेटाबॉलिक सिंड्रोम, क्योंकि इसके बाद प्रोग्राम का वक्त खत्म होता चलेगा, मेटाबॉलिक सिंड्रोम में हम 3 या 4 चीज़ें मिलाते हैं, और इट्स अ कॉन्स्टेलेशन ऑफ डिफरेंट थिंग्स, जिसमें एक तो है इंसुलिन रेजिस्टेंस, ठीक, जो हमारी पॉपुलेशन में कॉमन है, दूसरा है ट्रंकल ओबेसिटी के एब्डोमिनल ओबेसिटी, सही, इसके अलावा पर मर्दों में यही आता है, और उसके साथ जो है आपका जो है बॉडी मास इंडेक्स हैज टू बी मोर देन 30, तो यानी कि आप 20 हो जाते हैं, ठीक, और इसके अलावा जो है इसमें फिर आपके जो है हाई ब्लड प्रेशर, डायबिटीज एसोसिएटेड विद इट, और इट्स आल्सो एसोसिएटेड विद हाइपरट्राइग्लिसराइडेमिया, तो व्हेन यू हैव मेटाबॉलिक सिंड्रोम योर रिस्क ऑफ हैविंग हार्ट डिजीज इज मच हायर, और हमारी पॉपुलेशन में वी सी अ लॉट ऑफ मेटाबॉलिक सिंड्रोम, तो इट प्रीडिस्पोजेस टू प्रीमैच्योर कार्डियोवैस्कुलर डिजीज। ठीक,
ठीक है, प्रोग्राम का वक्त खत्म होने से पहले अगर आप कुछ 30 सेकंड में कहना चाहें लोगों के लिए, फिर आपसे। तो मेरा टेक होम मैसेज जो है आपके हमारे एशियन पॉपुलेशन के लिए है कि इसमें इंसिडेंस ऑफ कॉरोनरी आर्टरी डिजीज़ और रिलेटेड डिजीज़ जो है वो मच हायर देन कॉकेशियन, और डिजीज़ जो है वो अर्ली होती है और एग्रेसिव होती है, इसलिए प्रिवेंशन भी अर्ली होनी चाहिए और प्रिवेंशन भी एग्रेसिव होनी चाहिए। तो दैट्स माई टेक होम मैसेज। बहुत शुक्रिया। लाइफस्टाइल इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, डाइट, daily activity of some sort that gives us at least 25 to 30 minutes of sustained activity, not at work, not related to, you know, running around with kids. So that's very important. That will actually make a long-term difference in terms of cardiovascular health. तो आज के प्रोग्राम में हमने दिल के अमराज के बारे में बात की। हमारे दो बहुत ही मौजूद मेहमान यहाँ मौजूद थे, डॉक्टर रियाज, डॉक्टर महबूब। हमने डाइट के हवाले से भी बात की और बहुत सारी बातें नई पता चली, मुझे पता चली, आपको पता चली, जिसमें कई चीज़ों को मैं थोड़ा सा रिकैप करते चलूँ। एक तो ये कि खा सकते हैं, बहुत सारी चीज़ें खा सकते हैं, अंडा भी खा सकते हैं, जर्दी भी खा सकते हैं, लेकिन मॉडरेशन के लिए सबसे इम्पोर्टेंट टेक होम मैसेज ये है कि अगर हम मॉडरेशन से चीज़ें खाएँ, चीज़ों का पता जल्द अज जल्द चलाएँ, अपनी सेहत का ख्याल रखें, तो हम यही अपनी ज़िंदगी में अपनी हेल्थ को लॉन्जिविटी दे सकते हैं। और ये कि अगर कोई बीमारी है तो उसका इलाज करें। और दूसरा ये कि हम लोग अक्सर ऐसा करते हैं कि ग़िज़ा में पोर्शंस बढ़ा लेते हैं, उसका भी ख्याल रखें हम पोर्शंस का। एक्सरसाइज एक चीज़ ऐसी है कि हम लोगों में, हमारी जीन्स में ये देखने में आया है कि ये सब चीज़ें जब होती हैं तो ज़्यादा होती हैं, और अगर होती हैं तो सिवेरिटी से होती हैं, जैसे आपने जिक्र किया। तो हमें ये चाहिए कि हम कोशिश करें कि एक्सरसाइज करें 25 मिनट, 20 मिनट, 30 मिनट। अगर रोज़ हम एक्सरसाइज करते हैं, कई स्टडीज़ कहती हैं कि अगर आप हफ्ते में 150 मिनट की एक्सरसाइज कर लेते हैं, यानी अगर 5 दिन भी आप हफ्ते में एक्सरसाइज कर लें आधे घंटे के हिसाब से, तो वो बहुत बेहतर है। और इस तरह से हम अपने आप को सेहतमंद रख सकते हैं। दवा लेते रहें, डॉक्टरों को दिखाते रहें, ज़रूर चीज़ें खाएँ, दावतों में जाएँ, आप बड़े बड़े शहरों में रहते हैं, पार्टियाँ होती हैं, ज़रूर खाएँ, सब कुछ करें, मॉडरेशन के साथ करें। आपका बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। Thank you.